तो गाइस हम लोग गए थे CG05 एक्सपो धमतरी में। तो हम लोग वहाँ पे सारंगा कैबिनेट सुने, काफ़ी अच्छा साउंड था। तो मैं आप लोगों को थोड़ा सा डिटेल्स बताऊंगा कि क्या क्या लगा था इसमें, ठीक है। मैं आप लोगों को बता दूं पूरा डिटेल्स इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले आप लोग साउंड चेक सुनिए, उसके बाद क्या क्या एम्पलीफायर लगा है, कितने kVA का जनरेटर लगा है, ये भी मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर देना, ठीक है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले आप लोग साउंड चेक सुनिए।
सो गाइस यहाँ पे मैं सारा डिटेल आप लोगों को बता दूँ दोनों सेटअप का। तो यहाँ पे बात करते हैं सिंगल बेस की। तो सिंगल बेस जो सारंगा कैबिनेट है वो यहाँ पे बजाने के लिए एम्पलीफायर यूज़ हुआ है XX 7.0। और यहाँ पे बात करें इनका टॉप बजाने के लिए यहाँ पे यूज़ किया गया है जो कि 6 टॉप है। तो 6 टॉप के लिए यहाँ पे 3 मॉसफेट एम्पलीफायर लगाए हैं Dynatek का PD 2500, देख ही सकते हो आप लोग यहाँ पे। और ये पूरे सिस्टम को इन लोग ड्राइवर रैक में बजा रहे हैं जिसे DSP 260 भी बोलते हैं। DBX का PA2 ये इसका मॉडल नंबर है। दूसरा सेटअप की बात करें तो जो डुअल है, तो दूसरा सेटअप जो डुअल बेस है उसमें इन लोग का पूरा क्राउन का यूज़ किए हैं, जिसमें लाइनरे बजाने के लिए 4002 का यूज़ किया गया है और बेस बजाने के लिए 6002 का यूज़ किया गया है। आप लोग देख ही सकते हो यहाँ पे क्राउन का मॉसफेट लगा हुआ है और एक DBX ड्राइवर रैक लगा हुआ है। और ऑपरेटिंग चैम्बर की बात करें तो ये इनके जस्ट सामने था और इसको बजाने के लिए इन लोग 63 kVA DG का यूज़ किए हैं। तो ये था इनका सारा डिटेल्स। तो चलिए मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में फिर।